आ रही है। ओके, जाहिद गंड मरा है। आएगा आएगा, अपना टाइम आएगा। नंगा ही तो आया है तो गांड लेके जाएगा। तेरी माँ का गांड का किसे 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 बगे? अच्छा जी। हाँ, तू मादर जो है, मुझे पता है, तो बताने का जरूरत नहीं। ऑल पे बताने का कौन बहुत जरूरत गाली बक रहा है? नहीं। हाँ, नहीं आ रही है। खुदा खाना कोई गाली नहीं बक रहा। टोंगेंग। हाँ, पोचिंकी नूबो की जगह है। तो जॉर्ज पुल आ जा। हाँ, तुझ जैसा, अबे तुझ जैसा तो मेरे को आए कहाँ रही थी भाई? कौन बक रहा है? हाँ हाँ, ठीक है। गाली बक रहा है अफजल? लो, पूरा गांव चला गया। भोसड़ी का बोल रहा है। कुछ चाह दिया क्या? हाँ, अच्छा। कुछ चाह दिया है? कुछ चाह दिया है? ओए कोने में बैठने के लोग कौन चाह रही है? हमारे प्लेयर आजा बिजली रोज आ जाओ। जावेद भाई है क्या? हाँ भाई, गाँव तारा मुझे तुम्हारे झूले पड़े। जावेद भाई कौन निकल गया भाई, निकल गया होली। मुकुल भाई टट्टे लगेंगे तुम्हें, टट्टियाँ। क्या कर रहा है? मुकुल भाई टट्टे लगेंगे। नहीं बताओ। और अफजल, ये गोलियां कौन चला? अबे तेरे को वहां उतार हम चला रहे हैं, खेलते ना। किसी को दिक्कत है? हम चला रहे हैं, वो तो किसी को दिक्कत है? अफजल वही है क्या? ग्रेनेड से क्या होता है अफजल? वो तुम होता है ग्रेनेड? मेरे को लगा कह रहा वो रिवाइव पे डाल के आगे पीछे धुआं कर दो, उसको मरने को लग के ले आंधी चूदे। हाँ सुन रहा हूँ। और लाल कर दी वो। ये इसके बाद खेलेंगे। तुम भी दल्ले हो रहे हो, पूरे फटक हो रहे हो बहन के लोनो। अबे भाई, कितने अलग अलग घूम रहे सारा। भाई आज मैं आऊँ क्या? नाइन एमएम की गोली चाहिए किसी को यूजी के साथ?
नहीं बता। भाई कौन सी बंदूक थी? तेरे को यूवीआई चाहिए यार? जंपिंग कौन सी? तो भाई तेरे पास तो बड़ी धमकी है, मेरे पास तो वो भी नहीं है। पढ़िए फाइव पॉइंट 5.6 चाहिए किसी को? 5.56 हाँ दे दे भाई। ले लियो मुझसे। लाई दादा मैं तेरे पीछे ही हूँ। तो मुझे पीछे ला देना। लड़की लूट रही थी। अबे जाहिद देना भोसड़ी के। ले, यहाँ से भी उठा ले। आ जा। चौकी गने तो ले गया। तो ये तेरे भाई ने यहाँ खड़े खड़े 2 बंदे पेल दिए, खड़े पैर, वो भी सालों ने। कहाँ है? आ जाओ मुकुल भाई, आ रहा हूँ। मुझे मानना मुझे टैग कर। टैग नहीं होती भाई, तो फिर उठा के रख लीजिए। ठीक है, हाँ दे देगा। ना चाहिए MP9 चला दिया मैंने करके बोल लिया हूँ तेरे से। अबे यार मानने दो मुझे भी। कौन पेटी बन गया? चलो चल रहे हैं। कहाँ चल रहे अफजल? तो मुझे भी साथ ले लो। ओए मैं भी हूँ इनको। तो अफजल चलो। वो ये पीछे कौन है? मैं भी हूँ। ये पेटी क्या क्या? तो नीचे पेटी पड़ी है। चलो साथ ही लेके चलो। चल चल। कहाँ है ये? सिर्फ इसकी शैडो है, बंदा पीछे। ये साथ ही चल रहा है। साथ चल रहा है। जावेद आ गया। अबे रुक जा तेरी। मैं रुक जा जल्दी। बैठ जा भाई।
तो भी गालियां सुनो है अफजल। हाँ पहन के लोड़ा भगाया जा रहा है। देख तो लो बंदा कहाँ पर है। मतलब इसको तेरे को ले लेना है। हाँ बहुत दूर था मैं। बता मुझे चाहिए। पहन के लबड़े अफजल नहीं खेलना तो ऐसे मजाक करना तो मत खेल। जो ऐसा घर मिल जाए तो मजा ही ना आ जाए। कहाँ मंगाना है ड्रॉप, कहाँ मंगाना है? अफजल बस इतना बोल, ड्रॉप कहाँ मंगाना है? अपना भाई यार रहा है, अपना अफजल भाई यार रहा है। हम 98 दे दे यार। कौन है अफजल? भिखारी का नाम किसको दिया है तूने? तेरे पास अभी पड़ी है? कहाँ मार रहे हो बंदे तुम, बता नहीं रहे हो? छोटी घुमा दिए हैं तंदूरी। अफजल सब कुछ तो डालिया तूने तो यार, तो छोड़ देता। गाड़ी तूने लगाई है यहाँ घर में? मतलब बिल्कुल ही उनका सारा सामान उठा लेगा तुम। अबे ऐसे करता भाई ये। तो मतलब तेरा नाम लिख रहा है, तेरा नाम लिख रहा है, तू ही लूटेगा। तो मारा तो तूने, तो इसमें का नाम लिख दिया तेरा, तो ही लूटेगा। कल्याण ने 14.5 दूंगा इनसे। हाथ ले लो। ओए, तो लेना। पीछे वाले घर पे चल, पीछे वाले पे। तो चलो जोन में चलो। मुकुल भाई जोन में ही है हम। अबे उधर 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 उधर। Enemies ahead. ऐसा तो मेरे पीछे मत आना कुछ। हाँ मेरे पास है, बता बदले में क्या दे रहा है? वो जाहिद गंड मरे इसमें आ गया बहुत। ठीक है ना लूटा भी करेंगे सारे। नहीं लूटे। तुझे लग रहा है लूटा हुआ है। कौन है? इस कारण भी ले लिया यहाँ से कोई लेगा तो। लाइन में कौन साइड से
बहुत ज्यादा जरूरत है। अरे मर गए। तू जैक कारल चाहिए? हाँ दे दो यार, मुझे दे दो। आजा। यहीं तो छोड़ गया था मैं सारी। यूएमपी 9 मेरे पास M416 है वो। तो कारल कारल इस कारल। वो M416 मैंने उठा ली। भाई पेट्रोल खत्म हो जाएगा बेटा, रहने दे। चलो मुकुल भाई को छोड़ दो। रोक लेना। रोक तो ले, लोड़ा भगाए चले जा रहा है। चलो आलू पोचंकी पोचंकी हाँ पोचंकी। निशान लगा दो भाई, जहाँ भी लेना है, मेरे को मत बोलना। अब पोचंकी का पता नहीं है तुझे, कहाँ है ये रहा। ये रही ना पोचूंगी, ये रही पोचूंगी। हाँ ये 2 मिनट में। ये साले ओला का ड्राइवर हूँ, ओला का ड्राइवर 2 मिनट में पहुँचाते हैं। ओला का ड्राइवर हूँ। वो 3 लेवल का हेलमेट पड़ा हुआ अंदर, ले लो। 3 लेवल का हेलमेट पड़ा हुआ अंदर। 3 लेवल का पड़ा हुआ, 3 लेवल कूल है। लिखा कूल है। ले लो भाई 3 लेवल का। कौन मार दिया भाई गोली? आराम का जाना। गोली कौन मार गया? नहीं भाई लेवल 4 चाहिए मुझे। ले मेरे कार 98 दे दे। ये ले कार 98 दे दे ले। ले कार बेटा आए हुए हैं पोचंकी पे। बेटा चटावाए कर। अफजल यूएमपी 9 ले ले, कार 98 दे दे। भाई म्यूटन पड़ी हुई है यहाँ पर। बंदा आ रहा है, बंदा आ गया, बंदा आ गया। तेरे पास आ जा, वो पट्टी यूएमपी लेनी है तो आ जा। सही है। अगर चाहिए तो मैं यहीं खड़ा हूँ। तू आ जा, ये लो। बस फाइट कर। जा। क्या कह रहा है? बंदे हैं यहाँ पर।
अंदर हो जा, अंदर अफजल बैठेगा। वो बहुत सारी लाशें पड़ी हैं वहाँ। हाँ बंदे वहाँ। ये क्या कर रहा है अफजल? सिचुएशन आज कैसे सकता है तू? अफजल बाहर मत मारा जा। मारा अफजल बस। स्कोप दे दो यार एक बार। ये ले ले, ये ले। ये कौन सा छोटे में ही घूम भाई? हैं? ये ले। अबे ये रहा। तो किसने गांड मारा ली अफजल ने? मुझे पता है ना। जो जाए हम फेंक के मार रहे हैं, बहुत थोड़ी हो गया। हाँ स्नाइपिंग कर रहा है। अगर कार 98 मिले तो बता दियो। लोड की आवाज सुननी है मैंने। बच्चे ये राशन कार्ड लियो, राशन कार्ड लियो, राशन कार्ड। मुगल भाई राशन कार्ड से मिले 198। मोदी जी ने बोला है 198 चाहिए तो राशन कार्ड लाना पड़ेगा। हाँ तो ये अब तो चला गया वापस। शिमला चला गया तो दिल्ली क्या चीज है उसके लिए। कामयाब थोड़ी है ये। तो जगह जगह से जॉब चेंज कर रहा है, छूट रही है जॉब, कभी पकड़ रहा है, ऐसे कुछ है। सफेल। बैकग्राउंड तो यही है, दोनों करने वाले। हाँ बस देखिए खुले में चला रहा है, खुले में। नहीं मिल रही ढूंढने के लिए इनको। चार का ये ले ले। हाँ लगा हुआ ड्रॉप मेरा। उतरा है, ड्रॉप उतरा है, Enemies ahead. उठाना। ड्रॉप उतरा है। पास में ही है, पास में ही घरों के पास। चलो चले चलो, मैं तो जा रहा हूँ। चलो चलो। मुगल भाई इधर आ जाओ। आ रहा हूँ तुम्हारे पास ही आ रहा हूँ। रावल मैं भी आ जाऊंगा। सामने ड्रॉप पड़ा हुआ, चले। रावल वो फेंक दे, रावल स्मोक फेंक दे। स्मोक नहीं है, बम मैं डाल दूँ।
तो भाई सुन लो, मेरे को लेवल 3 का पैक देना, सामान बहुत हो गया। तो उससे मेरे को कुछ सामने बंदे आ रहे हैं, शायद देख के जाना। रावत कुछ तो छोड़ दे, कुछ में थोड़ा मत तो दूसरे साले इसमें थोड़ा कुछ तो वही नहीं अभी। तेरा भाई ने तो वाली बंदूक उठा ली। हाँ पता है। दिख रहे हो? भाई गोलियां चलना चालू हो गई। आ रहा हूँ। तुम दूसरे बंदों को ड्रॉप लूट के लाओ, मारेंगे भाई। मैं तो जा रहा हूँ घर में। अब्दुल तेरे पास आऊँ या घर में छुप जाऊँ? कहाँ है अफजल? ओके, तेरे पास टेक्स्ट है? तो तेरे पास स्कोप कौन सा है? सच्ची बताइयो, पूरी ईमानदारी। मेरे को दे दिया कर, तेरा भाई सही चलाने वाला है। ये बात तो, ये रूल द रूल। अफजल कुछ, Enemies ahead. हाँ, अफजल कुछ एक्स्ट्रा पड़ा है स्कोप? तूने कहा मेरे को, तूने कहा यूएमपी 9 चाहिए, तो मैंने तेरे को कहा भाई मेरे को कार 98 दे दी, मैं यूएमपी 9 छोड़ दूंगा। Enemies ahead. Enemies ahead. जायद है। एक ही बंदा है अब्दुल, एक ही बंदा है। बढ़ा दे। अब तो नहीं खो जा रहा। नॉकआउट कर दिया भाई। हाँ वो नीचे उधर की तरफ पूरा। Enemies ahead. तेरा भाई खिलाड़ी है यार, ऐसी कोई बात थोड़ी है। अफजल तेरे कार नहीं, फिर से कहा था दे अब दियो। तेरा भाई खुलने में मारेगा, चौड़े में। आओ कोई मर्द बच्चे तो आ जाओ। आओ ठीक है, बम आ मारो। जाओ, ढूंढ के मारूंगा। आ जाओ। कहाँ चला गया ये? आ जाओ। तू कूद गया अफजल? ये इजी वाली लगा ली क्या तुम? हाँ इजी वाली, जब तो इतना बच गए तुम। नहीं तो अभी तक तो काम हो जाता। ऐसे चौड़े में घूम रहे होते हम। हो रहा
मरा नहीं मरा तो मारा मैंने। अब तो इधर है क्या बंदा? भाई उतर गया होगा, ऊपर है ऊपर है। बंदा तो यहीं कहीं है। बता गाड़ दिया तुमने। किसने मारा है? अफजल ने मारा। 2 ने मारा भाई। भाई लाइट कर दो लाइट।